तो आप देख सकते हो जैसे वैग 9 जाने के बाद वैग 12 का दर्जा बहुत बढ़ा, जिस वजह से सारे इसमें वो पहले आ गया, सारे लोगों में उसका प्यार मिलने लगा। फिर शुरुआत में तो उसके बाद 2026 में WWDC वापस आ गया। अब वो क्या करने वाला था ये किसी को पता नहीं था और वो किसी को खबर नहीं थी, उस वजह से सब खबर हो गए थे। उसके बाद WWDC बहुत तेज़ी से भागते हुए अब बदला लेने चाहता है, क्योंकि उसको बाहर निकल के बड़ी गलती की थी। उसके बाद वो वहीं वैग 12 को मार